What's up? So आप लोग prelims की पढ़ाई कर रहे होंगे 2018 की, and many of you are asking that which courses to follow. There are so many sources. So in this lesson, I'll attempt to consolidate all the most important courses that will almost guarantee your selection in prelims. 100% can't be said, but it is the best you can utilize your 2.5 months in the best possible way. I have included the best courses which are made over Unacademy, and these are like the most valuable courses for your prelims. So let us get started. So guys, most important courses on Unacademy that will almost guarantee your selection, and this is related to the UPSC Civil Service Examination 2018 presented by me, Roman Saini. So the first important question is like how to become a civil servant or IAS in India. So it talks about the complete process like stage 1, the preliminary test, the mains examination, the personality test. Here I have included the like this is made by me only. So in this particular course, so you can just like write down this on Google or on Unacademy. So how to become a civil servant on Unacademy. So you will find this course. So no need to get the links, but it's pretty easy to find these courses. Okay. It's not at all difficult. So this is the first course, and second course is related to the pattern, notification, eligibility, syllabus, post, result. This is again by me, and this is on the notification. So once that is done, like, then we will go to this course on Civil Service Examination 2018 Strategy and Tips to Crack the Examination. Again, this course is made by me. As you can see, it is rated by over 4,400 people, and it has still 4.8 rating. So you can imagine, like, this is like a very, very high yield course where I have covered everything you need to know about the UPSC CSE 2018 exam. Okay. So उसमें इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है. These courses will help you. And it talks about everything under the sun. जो भी आपको चाहिए, जैसे भी आपको चाहिए, सारी की सारी details आपको इसमें मिल जाएंगी. ठीक है? तो ये तीन courses देखने के बाद actual content के courses पे आते हैं. Content courses का मतलब जिसमें से direct question आएंगे. तो वेंकटेश चतुर्वेदी हैं, काफी बार mains लिखा है इन्होंने. ठीक है? तो Indian Art and Culture जो है course है, तो आप देख सकते हो इसमें इन्होंने सारा आर्ट एंड कल्चर कवर किया है. ये तो कुछ एक स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ डाला है. तो अगर आप ये लिखोगे गूगल पे अंडरस्टैंडिंग द इंडियन आर्ट एंड कल्चर बाय वेंकटेश, तो आपको ये कोर्स मिल जाएगा. ठीक है? ये सारे के सारे आप फ्रीली देख सकते हैं सारे कोर्सेज. तो इसमें इंडियन क्लासिकल डांस, सारे के सारे क्लासिकल डांस, हिंदुस्तानी म्यूजिक, जितना भी आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, जो बनते हैं हाई यील्ड क्वेश्चंस, वो सारे के सारे वेंकटेश ने इसमें कवर किए हुए हैं. ठीक है? तो ये हिंदी का कोर्स है, तो इसी का एक काउंटर पार्ट है इंग्लिश में. सो फॉर दोज हु डू नॉट अंडरस्टैंड हिंदी दैट वेल और हु वांट टू लर्न इट इन इंग्लिश, सो आई हैव इंक्लूडेड बोथ दी कोर्सेज, द हिंदी एज वेल एज इंग्लिश. सो इट इज एग्जैक्ट सेम कोर्स विद एग्जैक्ट सेम कंटेंट, बट हिंदी की बजाय इसको इंग्लिश में बनाया गया है. ठीक है? तो इट ऑल्सो इज रेटेड बाई ओवर 700 पीपल. इफ यू आफ्टर रेटेड बाई 700 पीपल यू हैव स्टिल 4.8, देन इट मीन्स यू आर डूइंग समथिंग गुड. सो या, so now moving forward, you have crash course on modern Indian history. So this is one of the best courses जो आपको online देखने को मिलेगा. ठीक है? One of the best courses. इसमें करीब this course is around 3 hours long. But ये सारे courses का अगर आप duration मिला भी लोगे तो 2-3 दिन से ज्यादा नहीं आएगा. तो आप एक हफ्ते में सारे courses आराम से देख सकते हो अगर आप रोज 10-12 घंटे भी पढ़ाई कर रहे हो. ठीक है? तो आप इसको passively मत देखना, इसको actively देखना, chair के सामने बैठ के आराम से. ठीक है? तो ये अभिषेक श्रीवास्तव का कोर्स है, काफी मास्टरपीस है क्रैश कोर्स ऑन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री. वो तो देख के आपको पता चल जाएगा. यूट्यूब पे भी ये कोर्स है, बट आई वुड एडवाइज अगेंस्ट इट. आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करके उसी पे देखना, क्योंकि डिस्ट्रैक्शन काफी कम है. यूट्यूब पे क्या होता है, एक बार ये गाना चल रहा है फिर बेबी डॉल चालू हो जाता है, फिर कोई कैट वीडियो चालू हो जाते हैं, तो आपको पता नहीं चलता, आप बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्टेड रहते हो. अनअकैडमी पे कोई कैट वीडियो नहीं आएगा, कोई बेबी डॉल नहीं आएगा, वहां पे सिंपल पढ़ाई की बातें होंगी और सिंपल आपका सिलेक्शन होगा. ठीक है? तो डिक्लाइन ऑफ मुगल्स, राइज ऑफ ऑटोनॉमस स्टेट से लेके इंडिया को आजाद कराने तक सब कुछ किया हुआ है क्रैश कोर्स ऑन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री बाय अभिषेक श्रीवास्तव. काफी बढ़िया कोर्स है, और इसी कोर्स को इन्होंने इंग्लिश में भी बनाया है अभिषेक श्रीवास्तव ने. तो सेम कोर्स है क्रैश कोर्स ऑन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, दिस इज इन इंग्लिश. सो फॉर दोज ऑफ यू हु लाइक टू लाइक लर्न इन इंग्लिश, सो एज यू कैन सी लाइक आई हैव इंक्लूडेड अ लॉट ऑफ कोर्सेज हियर. सो द कंबाइंड टाइम ऑफ दिस कोर्स इज वेरी वेरी स्मॉल, सो डोंट वरी अबाउट इट. आप बुक पढ़ने में मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की शायद 2 दिन लगाओगे, इस कोर्स को देखने में शायद आपको 2 घंटे लगेंगे. ठीक है? फिर उसके बाद है ज्योग्राफी फॉर यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन. ये भूमिका सैनी ने बनाया. भूमिका सैनी के सारे कोर्सेज काफी अच्छे हैं ज्योग्राफी पे, बट ये जो फिजियोग्राफिक रीजन ऑफ इंडिया, ये काफी अच्छा कोर्सेज है इस पे. ठीक है? तो रिलीफ एंड स्ट्रक्चर ऑफ हिमालयाज, डिविजन ऑफ हिमालयाज, इंडो गंगेटिक प्लेन, ईस्टर्न वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, ईस्टर्न वेस्टर्न घाट्स, इन्होंने भूमिका के काफी सारे कोर्सेज हैं. अर्थक्वेक, वॉल्केनो पे, मॉनसून पे, ड्रेनेज सिस्टम ऑफ इंडिया पे.
तो भूमिका सैनी के सारे कोर्स आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी ये IRS ऑफिसर बन गई है, पहले अनअकैडमी एजुकेटर थी, तो अभी ये नागपुर अकेडमी में है, ठीक है, NITT में शायद। तो ये कोर्सेज आप देख सकते हैं भूमिका के। फिर इकोनॉमी के जो बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं, डिमांड सप्लाई GDP क्या पूछता है UPSC एग्जामिनेशन में, इकोनॉमिक पॉलिसी कैसे बनती है गवर्नमेंट में, सो ऑल दीज थिंग्स दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस इज मेड बाय आयुष सांगी, वन ऑफ दी टॉप एजुकेटर ऑन Unacademy। सो इट इज इकोनॉमी फॉर UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन। ओके, सो हाउ डज द इकोनॉमी वर्क, वॉट आर द फैक्टर्स अफेक्टिंग द इकोनॉमी, दिस इज ऑल्सो एज यू कैन सी 4000 पीपल हैव रेटेड इट एंड द रेटिंग इज 4.9। सो अगेन इट इज अ ग्रेट कोर्स, सो यू शुड लाइक गो थ्रू दिस कोर्स एज वेल। देन कम्स द पॉलिटी, सो वेंकटेश जस्ट लाइक ही हैज मेड अ ग्रेट क्रैश कोर्स ऑन आर्ट एंड कल्चर, वेंकटेश ऑल्सो मेड अ ग्रेट क्रैश कोर्स ऑन इंडियन पॉलिटी। तो ये जो कोर्स है इसमें इंडियन पॉलिटी क्रैश कोर्स है, पूरा अच्छे से कवर्ड है, पूरा का पूरा पॉलिटी इसमें कवर्ड है। लक्ष्मीकांत पढ़ने में शायद आपको एक हफ्ता लगेगा, उसका 80% आप इस कोर्स से कर सकते हो, सिर्फ 40 वीडियो है, 10 मिनट का एक वीडियो है, 11 मिनट का एक वीडियो है, तो आपको ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो आप एक घंटे में आराम से 5 वीडियो देख सकते हो, अगर आपको 40 वीडियो देखने तो आपको 8 घंटे लगेंगे, बट लक्ष्मीकांत आपको पूरी रिवाइज करने में शायद एक हफ्ता 10 दिन लग जाएंगे, ठीक है। तो पावर ऑफ वीडियोज को कभी निगलेक्ट मत करना। सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ, कितने ही लोग बुक्स पढ़ते हैं लाइफ में, बट वो बुक की जब मूवी बन जाती है तो सब देख लेते हैं। हैरी पॉटर बुक पढ़ने वाले बहुत कम है, मूवी देखने वाले बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, सिंपल सी बात है। फिर सेम कोर्स इज अवेलेबल इन इंग्लिश ऑल्सो, इंडियन पॉलिटी क्रैश कोर्स फॉर UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, तो आप इस कोर्स के भी गो थ्रू कर सकते हैं। एग्जैक्ट सेम कॉन्टेंट है, सब कुछ कवर्ड है, वॉट एवर इज इम्पॉर्टेंट फॉर द सिविल सर्विस एग्जामिनेशन। फिर एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी पे यू डोंट नीड टू गो एनीवेयर, लाइक आई क्रिएटेड दिस कोर्स 2.5 ईयर्स अगो, बट स्टिल द बेस्ट कोर्स इन द मार्केट। सो कोर्स ऑन एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, सो लाइक आई हैव कवर्ड द एंटायर स्टैटिक पोर्शन ऑफ एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी। और अगर आपको यही कोर्स हिंदी में देखना है तो विमल सिंह राठौर ने कोर्स कवर किया है, एवरीथिंग इन एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, काफ़ी बढ़िया कोर्स है, ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, बहुत ही ढंग से बनाया गया है कोर्स, ठीक है। फिर जनरल साइंस पे क्रैश कोर्स है पुनीत सहगल, ये DU की फैकल्टी हैं, ठीक है, इन्होंने सर्कुलेटरी सिस्टम, पूरा बायोलॉजी, पूरा फिजिक्स, पूरा केमिस्ट्री का बेसिक एक क्रैश कोर्स बनाया है, क्रैश कोर्स इन जनरल साइंस, ठीक है, तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर एक कुछ हॉट टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं साइंस एंड टेक के, तो इसमें से आपके काफ़ी क्वेश्चन बन सकते हैं, क्लाउड सीडिंग, सुपरबग्स, एक्सोप्लैनेट, सी सीक्रेट, इसमें पूरा टाइटल में लिखने की जगह नहीं थी, वरना बहुत सारे मैंने इसमें हॉट टॉपिक्स कवर किए हैं फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट एग्जाम 2018 के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद DNA एनालिसिस तो है ही जतिन का, और मेरे MCQs तो हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल हैं। उसके अलावा एक कोर्स है क्रैश कोर्स ऑन वर्ल्ड ज्योग्राफी फॉर UPSC एंड अदर गवर्नमेंट एग्जाम्स, तो ये भंवर सिंह ने कवर किया है, तो एक खुद सेलेक्टेड कैंडिडेट है UPSC में। तो गाइस वॉट एवर कोर्सेज आई हैव डिस्कस्ड, इफ यू वॉच इट यू विल डेफिनेटली इम्प्रूव योर चांसेज ऑफ सेलेक्शन इन द प्रीलिम्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस, हैव एन ऑसम डे।